नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लिटिल टेली में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक घरेलू नुस्खा जिससे बच्चे की सर्दी और खांसी ठीक हो जाती है और ये बनाने में भी बहुत आसान है। दोस्तों, सर्दियों का मौसम है और सर्दियों में बच्चों को खांसी और जुकाम होना बहुत ही आम बात है, पर इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज जो मैं आपसे नुस्खा शेयर करने वाली हूँ, आप वो बनाइए और बच्चे को खिलाइए। आप खुद देखेंगे कि बच्चे को बहुत ही जल्दी सर्दी और खांसी में आराम मिल जाएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए 15 काली मिर्च, 15 लौंग, 1 चम्मच सौंठ का पाउडर और एक एयर टाइट कंटेनर जिसमें हम इसे रख सकें। दोस्तों, मैंने इस सौंठ से पाउडर बनाया है घर पे। अगर आप चाहें तो आप बाजार से ले सकते हैं। सौंठ का पाउडर बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाने की विधि। सबसे पहले लौंग और काली मिर्च को पैन में डाल के धीमी आंच में भून लेंगे। इसे 2 मिनट भूनने के बाद काली मिर्च से क्रैक होने की आवाज आएगी और लौंग पे हल्की सफेद परत चढ़ जाएगी। तो बस समझ लीजिए ये भुन गया है। फिर हम लौंग और काली मिर्च को क्रश करके अच्छे से पाउडर बना लेंगे। क्योंकि हमने इसे रोस्ट कर लिया है, इसका पाउडर बहुत आराम से बन जाएगा। फिर हम इस मिक्सचर को कटोरी में निकाल लेंगे और उसमें 1 चम्मच सौंठ का पाउडर मिला देंगे। बस हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। इसे बच्चों को खिलाने के लिए आधा चम्मच शहद लीजिए और उसमें 1 चुटकी ये पाउडर मिक्स करके बच्चे को खिला दीजिए। इसे आप बच्चे को रात में सोने से पहले दीजिए। रात के समय देने से फायदा ये होगा कि बच्चे को सर्दी और खांसी में बहुत आराम मिलेगा, जिसकी वजह से वो आराम से रात भर सो पाएगा। इसे खिलाने से एक फायदा और होगा कि बच्चे की छाती पे जो म्यूकस यानी कि बलगम जमा हुआ है वो पॉटी के रास्ते से बाहर निकल जाएगा। बचे हुए मिक्सचर को आप एयर टाइट कंटेनर में आराम से 2 से 3 महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और पेरेंट्स को भी हमारे इस वीडियो से मदद मिल सके।